Shall we read from the book of Revelation, chapter 9, verse 1, we'll read. हम प्रकाशित वाक्य के 9 अध्याय के पहले वचन को पढ़ेंगे. The book of Revelation, chapter 9, verse 1, we'll read. प्रकाशित वाक्य के 9वें अध्याय के पहले वचन. In chapter 9, verse 1, we read about fifth angel. और नौवे अध्याय के पहले वचन में हम पांचवें स्वर्गदूत के बारे में पढ़ते हैं. As we know the book of Revelation, जैसे हम प्रकाशित वाक्य को समझते हैं. Chapter 1 already happened. Amen. That is, the Lord has shown. और जो बीते बातें हैं उसे पहले अध्याय में प्रभु ने दिखाया. Chapter 2 and 3, the church is on this earth. दूसरे और तीसरे अध्याय में कलीसिया ये पृथ्वी पर है. The chapter 4 and 5, the church is in heaven. और चौथे और पांचवे अध्याय में कलीसिया स्वर्ग में है. And chapter 6, from chapter 6, we read, the church will be hallelujah in heaven. But on the earth there will be antichrist period 7 years. और छठे अध्याय के आगे कलीसिया तो स्वर्ग में होगा लेकिन पृथ्वी पर मसीह विरोधी का समय होगा. From chapter 6 to only chapter 18 if you read all maybe read about that 7 years period. और छठे अध्याय से 18 अध्याय तक उन 7 वर्षों के बारे में हम पढ़ते हैं. But we read chapter 9 verse 1. लेकिन 9वें अध्याय के पहले वचन में हम पढ़ते हैं. The fifth angel hallelujah sounded. पांचवे स्वर्गदूत ने आवाज की. And the fifth angel blow the trumpet. और वो पांचवे स्वर्गदूत ने उस तुरी को फूंका. The fifth angel means already 4 angels they blow the trumpet. पांचवा स्वर्गदूत का मतलब उसके पहले 4 स्वर्गदूत ने उस तुरी को फूंका. In chapter 8 verse 12 if you read. आठवें अध्याय के 12 वचन को अगर आप पढ़े. The fourth angel blow the trumpet. चौथे उस स्वर्गदूत ने उस तुरी को फूंका. And when he blew the trumpet, और जब उसने उस तुरी को फूंका, 1/3 of sun and 1/3 of moon and 1/3 of stars they did not give light. और सूर्य चांद और सितारे का तिहाई ज्योति को नहीं दे पाए. All became dark. वो सब अंधकार में थे. But in the next words we read verse 13. लेकिन अगले 13 वचन में हम पढ़ते हैं. One angel, chapter 8 verse 13, one angel was flying. आठवें अध्याय के 13 वचन में एक स्वर्गदूत उड़ रहा था. And he was telling hallelujah, another 3 angels are going to blow the trumpet. और उसने ऐसा कहा कि और 3 स्वर्गदूत तुरी को फूंकने वाले हैं. Oh, it will be very difficult for the people on the earth to live. और इस पृथ्वी पर जीने वाले लोगों के लिए बहुत कठिन होगा. And he says, oh, and to the people on the earth, when the 3 angels are blowing the trumpet. और उसने कहा कि हाय पृथ्वी में जीने वाले लोगों को, जो क्योंकि जो 3 स्वर्गदूत अभी तुरी फूंकने वाले हैं. So now chapter 9 verse 1. We read about the fifth angel, how he blew the trumpet. अब नौवें अध्याय के पहले वचन में उस पांचवें स्वर्गदूत ने तुरी को कैसे फूंका हम देखते हैं. It speaks about the great tribulation in the days of Antichrist. और वो एक चुनौती भरा विपत्ति का समय मसीह विरोधी के समय में बताता है. When you read in the book of Zephaniah chapter 1. जब आप जफनिया के पहले अध्याय को पढ़े. In Zephaniah chapter 1 verse 15 we read. जफनिया के पहले अध्याय के 15 वचन. Through the spirit of God Zephaniah he spoke about the day of the Lord. और पवित्र आत्मा के द्वारा सपनिया उस परमेश्वर के दिन के बारे में कुछ कह पाया. It will be the day of great trouble and the tribulation. और वो संकट और विपत्ति से भरा एक दिन होगा. People will be destroyed in that days. लोग उन दिनों पर नाश होंगे. So that will be the difficult time for the people to live on this earth. इसलिए संसार में जीने के लिए लोगों के लिए कठिन समय होगा. And the same Zephaniah chapter 1 verse 18 we read. उसी सपनिया के पहले अध्याय के 18 वचन में हम पढ़ते हैं. The people silver and gold hallelujah it cannot deliver them. लोगों का सोना और चांदी उन्हें छुटकारा दे नहीं सकता. Zephaniah chapter 1 verse 18 hallelujah no silver no gold can deliver the people from the wrath of God. परमेश्वर के क्रोध से लोगों का सोना और चांदी उन्हें छुटकारा दे नहीं सकता. The wrath of God, the day of the wrath of God is going to come upon this earth. परमेश्वर का क्रोध का दिन इस पृथ्वी पर आने वाला है. But before these days, लेकिन इन दिनों के पहले, you know about the tribulation period, अब जानते कि विपत्ति के समय के पहले,
in the Old Testament, in the New Testament, and in many places we read. पुराने नियम में और नए नियम में बहुत जगह में हम पढ़ते हैं. Even in the book of Joel, he is writing about the day of the Lord. योएल में भी उस प्रभु के दिन के बारे में वो लिखता है. But before the tribulation period. लेकिन उस विपत्ति के समय के पहले. Before Antichrist is going to rule. मसीह विरोधी के राज करने के पहले. The Lord is going to come in the air. प्रभु बादलों पर आने वाला है. In the book of First Thessalonians chapter 1 verse 10 we read. पहले तेसलोनिका के पहले अध्याय के 10वें वचन में हम पढ़ते हैं. What we read First Thessalonians chapter 1 verse 10. पहले तेसलोनिका के पहले अध्याय के 10 वचन में हम क्या पढ़ते हैं? The Lord is going to come. प्रभु आने वाले हैं. For what purpose the Lord is going to come? और किस उद्देश्य से परमेश्वर आने वाले हैं? That we will be taken up to meet the Lord in the air and we'll go to heaven. ताकि हम हवा में परमेश्वर से मुलाकात करके स्वर्ग में जाएंगे. And we will be delivered from the wrath of God. For that he is coming in the air. और हम परमेश्वर के क्रोध से बचाए जाएंगे इसके लिए परमेश्वर आकाश पर आएगा. If you are prepared to meet the Lord in the air. अगर उस हवा में आप परमेश्वर से मिलने के लिए तैयार हैं तो. You are really a blessed person. तो आप सच्ची में आशीषित व्यक्ति हैं. If you are not prepared, if you are not ready for the coming of the Lord. अगर आप परमेश्वर के आगमन के लिए तैयार नहीं हैं तो. Then you will be on this earth to face. All the tribulation time. तो उस विपत्ति का समय का आपका सामना करना पड़ेगा इस पृथ्वी पर. But that will be the day of the wrath of God poured upon this earth. लेकिन उस समय में परमेश्वर का क्रोध इस संसार पर उंडेला जाएगा. If you read in the book of Revelation chapter 3 verse 10. अगर आप प्रकाशित वाक्य के 3 के 10 में पढ़े. In Revelation chapter 3 verse 10, the Lord was talking to Philadelphia church. प्रकाशित वाक्य के 3 के 10 में परमेश्वर फिलाडेल्फिया कलीसिया से कह रहे थे. The Lord said, because you kept my word. प्रभु ने कहा क्योंकि आपने मेरे वचनों को रखा. Oh, the church of Philadelphia. और फिलाडेल्फिया का कलीसिया. You accepted me and you, hallelujah, kept my word. तुमने मुझे स्वीकार और मेरे वचन को रखा. And I will also keep you. इसलिए मैं भी आपको रखूंगा. I will also keep you from the day of that tribulation. मैं भी उस विपत्ति के दिन से आपको बचा रखूंगा. The Lord said, I will keep you. प्रभु ने कहा कि मैं रखूंगा. This is what the promise of the Lord has given each and every one of us. और यही प्रतिज्ञा परमेश्वर ने हम हर एक को दिया है. Hallelujah. Hallelujah. Before हमें Antichrist is coming. मसीह विरोधी के आने के पहले. Before the tribulation time is coming. वो विपत्ति का समय आने के पहले. The Lord will come in the air. प्रभु हवा में आएंगे. If you read First Thessalonians chapter 4 verse 16 to 18. अगर पहले तेसलोनिका के 4 के 16 से 18 वचन पढ़े. The Lord himself will come, hallelujah, in the air. प्रभु खुद हवा में आएंगे. And the people who died in the Lord. और जो लोग प्रभु में मरे. They will be risen from the dead. वो मरो में से जी उठेंगे. And those who are alive. और जो लोग जीवित हैं. Those who are the believers and God's children. जो लोग विश्वासी और परमेश्वर के लोग हैं. They will be also taken up to meet the Lord in the air. उन्हें भी उठा लिया जाएगा आकाश में ताकि हम प्रभु से मिले. We will be with the Lord in heaven. ताकि हम प्रभु के साथ स्वर्ग में रहे. In the book of Revelation chapter 21 verse 4 we read. प्रकाशित वाक्य के 21 के 4 में हम पढ़ते हैं. Today we are having sorrow and difficulties and the pain and suffering. और आज दर्द और संकट और कठिनाई हमारे जीवन में है. But what we read Revelation chapter 21 verse 4. लेकिन प्रकाशित वाक्य के 21 के 4 में हम क्या पढ़ते हैं? We will be with the Lord there. हम वहां प्रभु के साथ होंगे. There will be no hallelujah pain and suffering. There will be no tears. वहां दर्द क्लेश या अश्रु नहीं होंगे. The Lord will wipe away all our tears there. प्रभु वहां पर हमारे सारे आंसुओं को पोंछ देंगे. But what will happen on this earth? लेकिन इस पृथ्वी पर क्या होगा? In the book of Revelation chapter 9 verse 1 we read. प्रकाशित वाक्य के 9 के 1 में हम पढ़ते हैं. The book of Revelation chapter 9 verse 1 we read. प्रकाशित वाक्य के 9 के 1 में हम पढ़ते हैं. When the fifth angel blow the trumpet. जब पांचवा स्वर्गदूत उस तुरी को फूंकेगा. There was one star, hallelujah, fell from heaven on the earth. एक तारा था जो स्वर्ग से पृथ्वी में गिरा. I mean we read a star fell from heaven. हम पढ़ते कि एक तारा स्वर्ग से गिरा. Some people they think that is Satan. और कुछ लोग कहते कि वो शैतान है. The star is not the Satan. और ये तारा शैतान नहीं है. In the book of Isaiah chapter 14 verse 12 to 14 if you read. यशाय के 14 अध्याय के 12 से 14 वचन अगर आप पढ़े. From Isaiah chapter 12 chapter 14 verse 12 to 15 if you read. यशाय के 14 अध्याय के 12 से 15 वचन. We read how Satan was fallen down
from heaven. हम पढ़ते कि शैतान स्वर्ग से कैसे गिरा. He was the morning star and he was removed from heaven. उसे स्वर्ग से निकाला गया. He was fallen all the way down. और वो नीचे गिरा गया. But this angel is different. लेकिन ये स्वर्गदूत कुछ अलग है. What we read all the way. हम क्या पढ़ते हैं? This angel is having the key of bottomless pit. इस स्वर्गदूत के पास उस अधा के कुंड का चाबी है. What this angel is having, this star is having in the hand. और इस स्वर्गदूत के हाथ में क्या है? Oh, hallelujah, he is having hallelujah and the key in his hand. उसके हाथ में एक चाबी है. Praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो. In Revelation chapter 20 verse 1 we read. प्रकाशित वाक्य के 20 के 1 में हम पढ़ते हैं. What we read Revelation chapter 20 verse 1. प्रकाशित वाक्य के 20 के 1 में हम क्या पढ़ते हैं? Apostle John was seeing. प्रेरित यूहन्ना देख रहा था. In chapter 20 verse 1 one angel was coming from heaven. उसने देखा कि एक स्वर्गदूत नीचे उतर रहा था. What that angel was having? उस स्वर्गदूत के पास क्या था? He was having the key of hell, hallelujah, and also he was having a chain in his hand. उसके हाथ में नरक का चाबी और उसके हाथ में एक जंजीर था. And he bound the chain with he bound Satan with that chain. और उसने उस जंजीर के साथ शैतान को बांध दिया. Hallelujah. Hallelujah. Not only the angel bound Satan. सिर्फ उस स्वर्गदूत ने शैतान को नहीं बांधा. Today the Lord has given authority for every one of us. आज परमेश्वर ने हर एक को उस अधिकार को दिया. That chain is the power of the Lord, authority of the Lord. वो जंजीर परमेश्वर का सामर्थ्य और अधिकार है. That chain is the Holy Spirit in our life. वो जंजीर हमारे जीवन में पवित्र आत्मा है. We can bind Satan. हम शैतान को बांध सकते हैं. We can bind the power of Satan with the authority of the Lord. हम शैतान के सामर्थ को परमेश्वर के अधिकार से बांध सकते हैं. Hallelujah. Hallelujah. We read chapter 20 in the book of Revelation verse 1. हम प्रकाशित वाक्य के 20 के 1 में पढ़ते हैं. This angel was coming from heaven. ये स्वर्गदूत स्वर्ग से आ रहा था. He was having the key of the bottomless pit. उसके पास उस अता के कुंड का चाबी था. Hallelujah. The bottomless pit means there is no end to that pit. और अता का कुंड यानी उसका कोई अंत नहीं. It is going hallelujah deep and deep and deep. वो गहराई में जाते रहता है और उसका कोई अंत नहीं. There only the hellfire is there. वहाँ ही उस नरक का आग है. There only the people are there. वहाँ ही लोग हैं. Hallelujah. The sinners are there in the hell. वहाँ पापी लोग उस नरक में हैं. Hallelujah. Dear God children, this star is coming with the key. प्रिय परमेश्वर के बच्चे ये सितारा उस चाबी के साथ आता है. Who has given this key? इस चाबी को उसे किसने दिया? In the book of Revelation chapter 1 verse 18 we read. प्रकाशित वाक्य के 1 के 18 वचन में हम पढ़ते हैं. The Lord said to John. प्रभु ने यूहन्ना से कहा. John, I have the key of hell and death. यूहन्ना मेरे पास मृत्यु और जीवन का चाबी है. The key of hell and death is in the Lord's hand. नरक के और मौत का जो चाबी परमेश्वर के हाथ में है. Now this angel is having means the Lord has given that authority, the power to that angel. अभी इस स्वर्गदूत के पास वो चाबी, इसका मतलब प्रभु ने उसे उस चाबी को दिया. I'm going to say the Lord has given that power, authority to the angel. कितने लोग कहते हैं कि परमेश्वर ने उस स्वर्गदूत को वो अधिकार दिया. Praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो. What key he was having? और कैसा एक कुंजी उसके हाथ में था? Bottomless pit or the hellfire. उस अता के कुंड का यानी नरक का जो चाबी. Even the demons are not willing to go to hell. आप इस बात को समझो कि शैतान भी नरक में जाने को तैयार नहीं है. Demons, they don't like to go to hell. जो शैतान दुष्ट आत्मा है वो नरक में जाने को अच्छा नहीं लगता. If you read in the book of Luke. अगर आप लूका में पढ़े. In the book of Luke chapter 8 verse 31. लूका के 8 का 31 वचन. In the book of Luke chapter 8 verse 31 we read. लूका के 8वें अध्याय का 31 वचन. One man was filled with many evil spirits. एक व्यक्ति बहुत दुष्ट आत्माओं से भरा था. Legion, hallelujah, his name. उसका नाम लेजन था. Hallelujah, in three books, three gospel books we read about him. और तीन पुस्तक में हम उसके बारे में पढ़ते हैं. In Matthew we read. मत्ती में हम पढ़ते हैं. And Mark we read. मरकुस में पढ़ते हैं. Even in the book of Luke we read. और लूका में भी पढ़ते हैं. You see what is not mentioned in Matthew and Mark. और जो बात मत्ती और मरकुस में नहीं देखा गया. It is written in the book of Luke. उस बात को लूका में लिखा गया. Luke chapter 8 verse 31 what we read. लूका के 8वें अध्याय का 31 वचन. The evil spirits in that man. जो दुष्ट आत्मा उस व्यक्ति के अंदर थे. They all cried unto Jesus. उन सब लोगों ने रोया और प्रभु से मांगा. What they told? उन्होंने क्या कहा? They told Jesus. उन्होंने कहा यीशु. You don't send us to the hell or the bottomless pit. तू हमें उस अता के कुंड या नरक में मत भेज. They are afraid. They are afraid to enter in that
hell or bottomless pit. वो सतह के कुंड में या नरक में प्रवेश करने से डरते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Dear God children. प्रिय परमेश्वर के बच्चे. Oh, if the devils are afraid about hell. अगर शैतान उस नरक से डरते हैं तो. Hallelujah. Are you afraid about hell or not? क्या आप नरक से डरते हैं या नहीं? How many say I am afraid about hell? कितने लोग कहते हैं कि मैं नरक से डरता हूँ? If the devil is afraid about the hell. अगर शैतान उस नरक से डरता है. We need to have the fear. हमें भी उस डर का जरूरत है. We need to have the fear about hell. हमें भी नरक के बारे में डर होना चाहिए. Hallelujah. Hallelujah. If a person is having fear about hell. अगर एक व्यक्ति के पास नरक का एक डर है तो. He will come to the Lord. वो प्रभु में आएगा. He will hallelujah pray ame for the Lord to take to heaven. वो प्रभु से ऐसे प्रार्थना करेगा कि उसे स्वर्ग ले जाए. For the heaven there is only one way. स्वर्ग के लिए सिर्फ एक ही मार्ग है. Except Jesus Christ there is no any other way. यीशु मसीह के अलावा और कोई मार्ग नहीं. Hallelujah. Hallelujah. Under heaven. और ईश्वर के नीचे. On this earth. इस पृथ्वी पर. For the salvation. उद्धार के लिए. No any other name is given. कोई और नाम दिया नहीं गया है. Hallelujah. Hallelujah. We are really blessed. हम सच्ची में आशीषित हैं. Because we have come amen to the Lord Jesus Christ. क्योंकि हम प्रभु यीशु मसीह के पास आए हैं. You see the hell is prepared for whom? आप इस बात को समझो कि नरक किसके लिए बनाया गया है. In the book of Matthew chapter 25 we read. मत्ती के 25 अध्याय में हम पढ़ते हैं. Matthew chapter 25 verse 41 we read. मत्ती के 25 के 41 वचन में हम पढ़ते हैं. God's plan was not hallelujah man to go to hellfire. प्रभु का योजना ऐसा नहीं था कि मनुष्य नरक में प्रवेश करे. It is not God's will. ये परमेश्वर का योजना नहीं है. As Peter was writing like this. जैसे पत्रस ऐसे लिख रहा था. It was not the will of God for man to go to hellfire. और ये परमेश्वर का इच्छा नहीं कि मनुष्य नरक में प्रवेश करे. God doesn't want anyone to perish. प्रभु नहीं चाहता कि कोई नाश हो. Hallelujah. He wants the Lord wants all to be saved. प्रभु चाहते कि सब लोग बच जाएं. Chapter 25 in the book of Matthew verse 41 what we read. मत्ती के 25 अध्याय के 41 वचन में हम क्या पढ़ते हैं? In verse 41, 41 वचन. The Lord was telling, Amen, Hallelujah. All the sheep which was in the left side. और प्रभु उन भाई ने और मैं जो सब थे उनसे कहा. The Lord said, you go to hell, Amen, which is prepared for the demons and Satan. और उसने कहा कि आप सब नरक में प्रवेश करो जो शैतान के लिए है. Hallelujah. Hallelujah. Dear God children. प्रिय परमेश्वर के बच्चे. God has prepared heaven for man. परमेश्वर ने मनुष्य के लिए स्वर्ग को बनाया. God has prepared heaven for man. कितने लोग कहते हैं कि परमेश्वर ने स्वर्ग को मनुष्य के लिए बनाया. But God prepared hell for demons. लेकिन परमेश्वर ने नरक को शैतान के लिए बनाया. But there are many, hallelujah, many people. लेकिन आज बहुत सारे लोग हैं. They are blinded. वो अंधे हैं. They are astray. वो भटकाए गए. They are gone with hallelujah demons to hell. वो शैतान के साथ नरक में प्रवेश किए. We have to intercede for the people. हमें लोगों के लिए मध्यस्थ करना है. Say Lord, I will intercede. I will pray for the people to be saved. कहना कि प्रभु मैं प्रार्थना करूंगा लोग उद्धार में आए. Great responsibility the Lord has given us. एक बड़ा जिम्मेदारी परमेश्वर ने हमें दिया है. Because every day the thousands and the lakhs of people are going to the hellfire. क्योंकि उस नरक के आग में लोग हजार या रोज हजार या करोड़ों लोग जाते हैं. They were not supposed to go there. उन्हें वहां नहीं जाना था. Hallelujah. Hallelujah. In chapter 9 verse 1 what we read. और प्रकाशित वाक्य के 9 के 1 में हम क्या पढ़ते हैं? And God gave hallelujah power to open that bottomless pit. और प्रभु ने उस सामर्थ को दिया था कि उस अथाह के कुंड को खोल पाए. Praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो. In the bottomless pit who were there? उस अथाह के कुंड में कौन थे? In 2 Peter chapter 4 2 verse 4 if you read. दो पत्रस के दूसरे अध्याय के चौथे वचन. In 2 Peter chapter 2 verse 4 we read. दो पत्रस 2 के 4 में हम पढ़ते हैं. Already there were hallelujah the fallen angels. और पहले से गिरे हुए स्वर्गदूत वहां थे. The disobedient angels. जो ना आज्ञा पालन करने वाले दूत थे. They were bound hallelujah before amen hallelujah before the foundation of this earth. और इस पृथ्वी को बनाने के पहले उन्हें उधर बांधा गया. They were all amen even hallelujah after the creation God bound them and kept in the hellfire. और सृष्टि के निर्माण होने के बाद भी परमेश्वर ने उस नरक की आग में बांधा रखा. Hallelujah. Hallelujah. There were many demons are there already in the hellfire. और नरक की आग में पहले से बहुत सारे शैतान दुष्ट आत्मा है. They were notorious hallelujah terrible
Amen, the demons. और वो बहुत बेकार ऐसे लोग थे. God knew if God allow, amen, that demons on this earth today. परमेश्वर जानते थे कि अगर उस शैतान को आज परमेश्वर पृथ्वी में देते तो. It will be very difficult for the people to live. तो लोगों को इस संसार में जीना बहुत कठिन होता. So the notorious demons, the Lord already kept in the hellfire, Rabbah. और इसलिए ऐसे शैतानों को परमेश्वर ने उस नरक की आग में रखा. Today, hallelujah, the demons, those who are here and there running. आज जो दुष्ट आत्मा इधर उधर भटकती है. They are nothing before that demon, sir. वो उन शैतानों के सामने कुछ नहीं. Hallelujah. Hallelujah. Some are bound. कुछ लोग को बांधा गया. They are bound and kept in the hellfire. They cannot work. वहाँ उस नरक की आग में उन्हें बांधा गया. वो कुछ काम नहीं कर सकते. Some demons are not bound. They are running here and there. लेकिन कुछ ऐसे शैतानों को बांधा नहीं गया. वो यहाँ वहाँ भागते हैं. They are entering in the human body. वो मनुष्य के शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं. They are okay working in human body. वो मनुष्य के शरीर में काम करते हैं. So that, Jesus, और वही शैतान परमेश्वर के आगे रो रहे थे. Jesus, don't send us to the hellfire, the bottomless pit. यीशु हमें उस नरक के आग में या था के कुंड में हमें मत भेज. Even in the book of Jude, chapter 1 verse 6, we read about these demons. यहूदा के एक अध्याय के छठे वचन में भी हम उन शैतान के बारे में पढ़ते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Dear God children, प्रिय परमेश्वर के बच्चे. Amen. Hallelujah. Chapter 9 verse 2 in the book of Revelation we read. प्रकाशित वाक्य के 9 अध्याय के दूसरे वचन. Now what this angel is doing? अब ये स्वर्गदूत क्या करता है? What this angel is doing with the key? उस चाबी के साथ वो स्वर्गदूत क्या करता है? He opened the bottomless pit. उसने उस अथक के कुंड को खोला. In the book of Revelation chapter 9 verse 2 we read. प्रकाशित वाक्य के 9 के 2 में हम पढ़ते हैं. With the key, hallelujah, what God, what the Lord has given. और जिस कुंजी को परमेश्वर ने उसके हाथ में दिया. Now he is opening. Hallelujah, the bottomless pit. अब उस अथक के कुंड को उस चाबी से खोलता है. Hallelujah, Rabbah. Hallelujah. And another time we see. और दूसरी ओर हम देखते हैं. In the book of Revelation chapter 11 verse 7 if you read. प्रकाशित वाक्य के 11 के 7 को अगर आप पढ़ें. In the book of Revelation chapter 11 verse 7 we read. प्रकाशित वाक्य के 11 अध्याय के 7वें वचन. Hallelujah, in the day of tribulation. उस विपत्ति के दिन में. Antichrist was coming from the bottomless pit. मसीह विरोधी उस अथक के कुंड से निकला. And he killed, two witnesses. और उसने दो गवाही को मारा. How many witnesses the Lord sent? और कितने साक्षी को परमेश्वर ने भेजा? In chapter 11 in the book of Revelation, the Lord sent two witnesses on this earth. और प्रकाशित वाक्य के 11 अध्याय में दो साक्षी को परमेश्वर ने इस पृथ्वी पर भेजा. Many kinds of teaching about these two witnesses. इन दो गवाहियों के बारे में बहुत सारे ऐसे शिक्षा है. People may say, Moses and Elijah. लोग कहेंगे कि मूसा और एलाइजा. And Moses and Enoch. और मूसा और Some say Old Testament, New Testament. कुछ लोग कहते कि पुराने नियम और नया नियम. But here these two witnesses, they were, hallelujah, sharing the word of God. लेकिन यहाँ ये दो साक्षी परमेश्वर के बारे में कह रहे थे. They were prophesying, they were preaching about God. वो लोग भविष्यवाणी कर रहे थे और परमेश्वर के बारे में बांट रहे थे. Through two people, through two witnesses. उन दो गवाहियों के द्वारा. How many people came to the Lord? कितने लोग प्रभु में आए? In Revelation chapter 1 verse, chapter 7 verse 4 we read. प्रकाशित वाक्य के 7 के 4 में हम पढ़ते हैं. How many people have, the seal of God? कितने लोगों के पास परमेश्वर का मुहर था? 1,44,000 people. Came to the Lord. 144,000 लोग परमेश्वर के पास आए. Through how many people? कितने लोगों के द्वारा? Through how many witness? कितने गवाहियों के द्वारा? Through two witnesses. दो साक्षी के द्वारा. In chapter 11, two witnesses are there. 11 अध्याय में दो साक्षी है. And chapter 7 already through two witnesses. और 7वें अध्याय में दो साक्षी के द्वारा. 144,000 people they came to the Lord in tribulation period. उस विपत्ति के समय में 144,000 लोग परमेश्वर में आए. Today who are the witness? आज कौन वो गवाही है? According to Acts chapter 1 verse 8. प्रेरितों के कार्य के 1 अध्याय के 8वें वचन के अनुसार. The Holy Spirit will come upon you. पवित्र आत्मा आपके ऊपर आएगा. Then you will be whose witness? तो आप किसके गवाही होंगे? The Lord said you will be my witness. प्रभु ने कहा कि आप मेरे गवाह बनेंगे. Today who is the Lord's witness? आज परमेश्वर का गवाही कौन है? हमने कहा I am the Lord's witness. कितने लोग कहते कि मैं परमेश्वर का गवाही हूँ? I am the Lord's witness. मैं परमेश्वर का गवाही हूँ. Hallelujah. Hallelujah. If there were 1,000, 144,000 people came to the Lord
through two people. अगर दो लोग के द्वारा 144,000 लोग आ पाए तो Lord, you prepare me, Rabbi. कितने लोग कहते कि प्रभु तू मुझे तैयार कर, you strengthen me, Rabbi. तू मुझे बल दे. I will proclaim the gospel, Rabbi. मैं सुसमाचार को बांटूंगा. Praise the Lord. Hallelujah. हम से Lord can use you. कितने लोग कहते कि प्रभु मुझे उपयोगी कर सकता. हम से Lord can use, Rabbi. कितने लोग कहते प्रभु उपयोग में ला सकता. Say the Lord can use anyone, Rabbi. कहो कि प्रभु किसी को भी उपयोग में ला सकता. Praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो. Now this 144,000 people, they also proclaimed. अब ये 144,000 लोगों ने भी प्रभु के बारे में कहा. They were not silent. वो चुप नहीं थे. When they were proclaiming, जब वो कह रहे थे, how many came to the Lord? तो कितने लोग प्रभु में आए? Hallelujah, chapter 7 verse 9 in the book of Revelation we read. प्रकाशित वाक्य के 7 अध्याय के 9 वचन में हम पढ़ते हैं. Chapter 7 verse 9 in the book of Revelation we read. 7वें अध्याय के 9 वचन में. From all the tribe and languages. और हर भाषा और हर गोत्र में से. Hallelujah, from all the countries. और हर देश से. Innumerable people came to the Lord. अनगिनत लोग परमेश्वर में आए. This all happening in the days of tribulation. ये सब विपत्ति के दिनों में होता है. Even in the days of tribulation, people are coming to the Lord. कितने लोग कहते हैं कि विपत्ति के दिनों में भी परमेश्वर में कुछ लोग आते हैं. But they were to face all the tribulation. लेकिन उन्हें उस विपत्ति का सामना करना पड़ा. But today we have to give thanks to the Lord. लेकिन आज हमें प्रभु को धन्यवाद देना है. You are not facing tribulation, Rabbi. आप उस विपत्ति का सामना नहीं करते. You are facing only little problem here and there, Rabbi. सिर्फ थोड़ा तकलीफों का सामना यहाँ वहाँ करते हो. My problem is nothing. कितने लोग कहते हैं कि मेरा तकलीफ कुछ भी नहीं. When you compare with the people, those who are going through the tribulation period. और जो लोग विपत्ति का सामना कर चुके हैं, उनका अगर आप सामना करें तो. Yet they stand for the Lord. फिर भी वो प्रभु के लिए खड़े थे. Yet they stand with the seal of God. फिर भी वो परमेश्वर के मुहर से खड़े थे. We have also the seal of God. हमारे पास भी परमेश्वर का मुहर है. Hallelujah. Hallelujah. You see, God is protecting. Hallelujah, his people. और अब देखो परमेश्वर अपने लोगों को सुरक्षित करता है. Now, hallelujah, this angel is opening the bottomless pit. अब ये स्वर्गदूत अतः के कुंड को खोलता है. What all the things are coming now? और अब उसमें से क्या कुछ निकलता है? Chapter 9 verse 2, what do we read? 9 के 2 में हम क्या पढ़ते हैं? The smoke is coming from the bottomless pit. और उस अतः के कुंड से धुआं निकलता है. Smoke is coming, then what is coming? और धुआं आता और क्या आता? The furnace, the fire is coming from the bottomless pit. और एक भट्टी का आग जैसे उस अतः के कुंड से बाहर निकलता. All earth will be filled with the smoke and the fire, Rabbi. और ये पृथ्वी पूरा उस धुआं और आग से भर जाएगा. Hallelujah. Hallelujah. हमने said the hell is going to come in the way on the earth. कितने लोग कहते कि नरक इस पृथ्वी पर आ जाएगा. See the hell is going to come in the world. कहो कि ये नरक पृथ्वी पर आ जाएगा. All hell is open to come in the world, Rabbi. और ये पूरे नरक को खोल दिया जाएगा ताकि पृथ्वी पर आ जाए. Hallelujah. What fire is there now, Rabbi? अब वहाँ पर जो आग है. What smoke is there now? जो धुआं वहाँ पर है. It will come out and fill this earth. वो बाहर निकल के इस पृथ्वी को भर देगा. People cannot survive easily, Rabbi. लोग आसानी से बच नहीं पाएंगे. It will be the day of terrible day for the Rabbi. वो एक भयानक दिन उनके जीवन में होगा. In the book of Luke chapter 16 we read. लूका के 16 अध्याय में हम पढ़ते हैं. In the book of Luke chapter 16 verse 24 what that rich man told. लूका के 16 अध्याय के 24 में उस अमीर व्यक्ति ने क्या कहा? Rich man was telling. उस धनी पुरुष ने कहा. Oh father Abraham. और पिता अब्राहम. I am hallelujah tormented in the fire. मुझे इस आग में दुख पहुंचाया जा रहा है. Chapter 16 verse 24 in the book of Luke. और लूका के 16 के 24 वचन. The rich man is telling. और वो अमीर व्यक्ति कह रहा था. I am tormented in the fire. और इस आग पर मुझे हानि पहुंचाया जा रहा है. Oh, he was not able to bear the fire. वो उस आग को सहन नहीं कर पा रहा था. Hallelujah. Hallelujah. Even the whole world will go through the same pain and the torment. और ये पूरा पृथ्वी भी उसी आग का और उसी दर्द का सामना करेगा. Hallelujah, Rabbi. Hallelujah. हमने said the whole world will be tormented. कितने लोग कहते कि इस पूरे संसार में सबको हानि पहुंचाया जाएगा. All world will suffer the hell suffering, Rabbi. और इस पृथ्वी में सब लोग उस नरक के जैसे सताए जाएंगे. People will run here and there, Rabbi. लोग यहाँ वहाँ भागेंगे. They will gnash their teeth. वो अपने दांत को पीसेंगे. They will cry, Rabbi. वो रोएंगे. Like in the hell, Hallelujah, Amen. The all earth will be like that. जैसे नरक में लोग रहेंगे वैसे पृथ्वी में सब लोग रहेंगे. Sometimes people say, Rabbi. कुछ समय लोग कहते हैं. House is like hell, Rabbi. उनका घर नरक जैसा. House is like hell, Rabbi. उनका घर नरक जैसा. Hallelujah, house is not hell, Rabbi. घर तो नरक जैसा नहीं है. Your hell is nothing, Rabbi. आपका नरक कुछ भी नहीं. You think your house is hell, Rabbi. ऐसा मत सोचो कि आपका घर नरक है. Your house is not hell, Rabbi. आपका घर नरक नहीं है. Hallelujah. Hallelujah. Oh, the hell is going to be open, Rabbi. नरक को खोला जाएगा. The bottomless pit is going to be open, Rabbi. उस अतः के कुंड को खोला
चला जाएगा देन ओनली द पीपल विल एक्सपीरियंस द हेल रबस तभी लोग उस नरक को अनुभव कर पाएंगे हालेलुया हालेलुया इफ यू फील एस हेल टुडे रबस अगर आज आप नरक जैसे महसूस करते हैं तो व्हाट विल बी द पीपल हालेलुया इन द डेज ऑफ ट्रिब्यूलेशन तो उन विपत्ति के दिनों में लोगों का क्या अनुभव होगा गिव थैंक्स टू द लॉर्ड रबस प्रभु को आप धन्यवाद दो लॉर्ड हालेलुया माय सफरिंग इज नथिंग रबस प्रभु मेरा तकलीफ कुछ नहीं सी लॉर्ड माय सफरिंग इज नथिंग लॉर्ड रबस कहो कि मेरा तकलीफ कुछ नहीं प्रभु थैंक यू लॉर्ड फॉर द सॉल्वेशन धन्यवाद उद्धार के लिए Thank you, Lord, for the salvation. धन्यवाद उद्धार के लिए. In Revelation chapter 9 verse 2 we read. प्रकाशित वाक्य के 9 के 2 में हम पढ़ते हैं. In Revelation chapter 9 verse 2 we read. प्रकाशित वाक्य के 9 के 2 में हम पढ़ते हैं. I saw hallelujah the moon and hallelujah sun moon and hallelujah stars were darkened. और मैंने देखा कि सूर्य चांद और सितारा अंधकार में था. All became darkened. और सब अंधकार में थे. The same thing we read in the book of Joel chapter 2 verse 10. उसी बात को हम योहेल के 2:10 में पढ़ते हैं द सेम थिंग वी रीड मैथ्यू चैप्टर 24 वर्स 29 वही बात मत्ती के 24:29 में पढ़ते हैं दिस ऑल वर्सेस आर स्पीकिंग अबाउट द सेम थिंग ये सारे वचन वही बात को बताते हैं हालेलुया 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 ओ आमेन हालेलुया नो देयर विल बी नो लाइट और कोई प्रकाश नहीं होगा द अर्थ विल बी फिल्ड विद डार्कनेस पृथ्वी अंधकार से भर जाएगा पीपल विल फेस हालेलुया द ट्रबल लोग संकट का सामना करेंगे हालेलुया रब हालेलुया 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 The smoke will fill the earth. इस पृथ्वी को धुआं भर देगा. The fire will fill the earth. The wrath of God will fill the earth. परमेश्वर क्रोध पृथ्वी को भरेगा. And then what will come from the hellfire, Rabas? और फिर नरक की आग से क्या निकलेगा? In Revelation chapter 9 verse 3 we read. प्रकाशित वाक्य 9 के 3 में हम पढ़ते हैं. In chapter 9 verse 3, Rabas. 9 के 3 में हम पढ़ते हैं. Out of that smoke. उस धुएं में से. Out of that fire, Rabas. उस धुएं में से. What will come from that? Hallelujah! I mean that bottomless pit. और उस अड्डा के कुंड से क्या निकलेगा? Oh, the locust or this hallelujah grasshoppers will come. और टिट्टी जैसे बाहर निकलेंगे. In Palestine, the grasshoppers will come. Lakhs and crores will come. और लाखों में करोड़ के गिनती में वो टिट्टी आएंगे. The grasshoppers will come, lakhs and crores. और करोड़ में लाखों में उनकी गिनती होगी. Because hallelujah, they will come in such a way. क्योंकि वैसे वो आएंगे. In the same way, crores of these grasshoppers will come from the hell and bottomless pit aur vaise sata ke kund mein se karodon lakho tediya bahar niklenge they were not ordinary grasshoppers wo sadharan tediya nahi the they were all the demons sir wo shaitan the they were hallelujah demons will come hallelujah like grasshoppers aur us tediyo ke saman shaitan bahar niklenge hallelujah hallelujah demon can come in any way rab shaitan kisi bhi roop se aa sakta demon can come in your life shaitan aapke jeevan mein aa sakta demon can come in your house like. shaitan aapke ghar mein aa Form he can take her. किसी भी रूप का वो ले सकता है. I mean, demon can take the form of Jesus Christ also. शैतान यीशु मसीह का भी रूप लेके आ सकता है. He can come to you and he will tell, I am Jesus. वो आपसे आएगा और कहेगा कि मैं यीशु हूँ. But you have to see, Rabbi. लेकिन आपको देखना है. Whether he is having wound or not. कि उसके पास वो गांव है या नहीं. If there is no wound, you can say that is duplicate. अगर उसके हाथ में कोई गांव नहीं तो आप कह सकते हैं वो नकली है. Hallelujah. Hallelujah. Dear God's children. प्रिय परमेश्वर के बच्चे. In that Antichrist period. उस मसीह विरोध के समय में बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 9 वर्स 3 वी रीड प्रकाशित वाक्य के 9 के 3 में हम पढ़ते हैं ग्रास ओपर्स एंड द डीमंस लाइक आई मीन कमिंग फ्रॉम द हेल फायर रबस और टिडियो के जैसे शैतान उस नरक से निकल रहे थे दे विल फ्लाई ऑल ओवर दिस अर्थ वो इस पृथ्वी पर उड़ेंगे दे विल बी फिलिंग दिस अर्थ वो इस पृथ्वी पर फैल जाएंगे रनिंग हियर एंड देयर यहां वहां भागेंगे नो वन विल बी एबल टू स्टैंड बिफोर दिस ग्रास ओपर दिस डीमंस और इन टिडियो के सामने कुछ कोई भी लोग खड़े रह नहीं पाएंगे टुडे गिव थैंक्स टू द लॉर्ड लेकिन आज आप प्रभु को धन्यवाद दो हमने से द लॉर्ड हैज गिवन पावर टुडे रबस कहते लोग कहते हैं कि प्रभु ने आज हमें सामर्थ्य को दिया लॉर्ड हैज गिवन अथॉरिटी टू स्टैंड अगेंस्ट द पावर ऑफ इविल वन रबस और शैतान के सामर्थ्य के विरुद्ध खड़े रहने के लिए परमेश्वर ने अधिकार दिया हमने से आई हैव द पावर टू स्टैंड अगेंस्ट द इविल वन रबस कहते लोग कहते हैं कि दुष्ट आत्मा के विरुद्ध खड़े रहने के लिए परमेश्वर ने सामर्थ्य दिया सी आई हैव द पावर टू स्टैंड अगेंस्ट द इविल वन रबस कहो कि दुष्ट आत्मा के विरुद्ध खड़े रहने के लिए मेरे पास सामर्थ्य है इन द स्क्रिप्चर वी रीड वचन में हम पढ़ते हैं यू रेसिस्ट द डेविल अब शैतान का सामना करो यू रेसिस्ट द डेविल शैतान का सामना करो इन द बुक ऑफ जेम्स चैप्टर 4 वर्स 7 अरब और याकूब के 4 के 7 में एंड फर्स्ट पीटर चैप्टर 5 वर्स 7 अरब और पहला पत्रस 5 के 7 में यू रेसिस्ट द डेविल अरब अब शैतान का सामना करो से प्रेज द लॉर्ड तो धन्यवाद प्रभु द लॉर्ड हैज गिवन अथॉरिटी टू रेसिस्ट द डेविल अरब शैतान का सामना करने के लिए परमेश्वर ने अधिकार दिया ही विल फ्ली अवे वो भाग जाएगा ही विल रन अवे वो भाग जाएगा हालेलुया हालेलुया यू आर ब्लेस्ड बिकॉज़ यू हैव
the seal of God. आप आशीषित हैं क्योंकि आपके पास परमेश्वर का मोहर है. Say we have the seal of the Lord. कहो कि हमारे पास परमेश्वर का मोहर है. What seal we have, Rabbi? कैसा मोहर है? We have the seal of the Holy Spirit, Rabbi. हमारे पास पवित्र आत्मा का मोहर है. When you receive that seal, Rabbi? और कब उस मोहर को आप पाते हो? That in the book of Ephesians chapter 1 verse 13 we read. वो एफेसियों के पहले अध्याय के 13 वचन में हम पढ़ते हैं. If you read Ephesians chapter 1 verse 13, अगर आप एफेसियों के पहले अध्याय के 13 वचन को पढ़ें. When you accept Jesus Christ. जब आप यीशु मसीह को ग्रहण करें. When you are saved. जब आप उद्धार पाए. Oh, when you accept Jesus Christ as your personal savior. जब आपके व्यक्तिगत उद्धारकर्ता जैसे आपने परमेश्वर को मानना. The first thing is taking place in your life. तो पहला बात जो आपके जीवन में घटता. You are sealed with the Holy Spirit. आप पवित्र आत्मा के द्वारा मोहर लगाए जाते हैं. You are sealed with the Holy Spirit. आप पवित्र आत्मा के द्वारा मोहर लगाए जाते हैं. That is what we read all Ephesians chapter 4 verse 30. वही एफेसियों के 4 के 13 में हम पढ़ते हैं. Ephesians chapter 4 verse 33, you know what we read? एफेसियों के 4 के 30 में हम क्या पढ़ते हैं? You don't grieve the Holy Spirit, whom you received as the seal. और जिस पवित्र आत्मा आपको मोहर जैसे मिला उसे आप दुख मत पहुंचाओ. The seal only for the day of redemption. और वो मोहर जो उद्धार के दिन के लिए. Say the Holy Spirit is the seal of God in our life. कहो कि पवित्र आत्मा वो मोहर हमारे जीवन में है. Do you have the seal of God in your life? क्या आपके जीवन में वो मोहर है? Do you have the anointing of the Lord in your life? क्या आपके जीवन में परमेश्वर का अभिषेक है? If you say you have the seal of the Lord, Rabbi. अगर आप कहें कि आपके पास परमेश्वर का मोहर है. Lift your hands and say hallelujah, Rabbi. तो हाथ उठाकर कहो हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah. If you are not saved, Rabbi. अगर आपने उद्धार नहीं पाया. You cannot have this seal in your life, Rabbi. तो आपके जीवन में मोहर नहीं होगा. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, these demons are coming like grasshoppers all over this earth. और ये शैतान इस पृथ्वी पर टिड्डियों के जैसे आते हैं. God has given power, Rabbi. परमेश्वर ने सामर्थ्य दिया. God has given authority for these grasshoppers. परमेश्वर ने टिड्डियों को अधिकार दिया. Verse 4 and 5 if you read. 4 और 5वें वचन में हम पढ़ते हैं. In the book of Revelation chapter 9 verse 4 and 5 if you read. प्रकाशित वाक्य के 9 के 4 और 5. What we read chapter 9 verse 4 and 5, Rabbi. 9वें अध्याय के 4 और 5वें वचन में हम क्या पढ़ते हैं? They will not only fly on this earth. वो सिर्फ इस पृथ्वी पर उड़कर नहीं आएंगे. Hallelujah. They will only hurt the people. वो लोगों को हानि पहुंचाएंगे. And they will only bite, they will hurt the people. वो लोगों को हानि पहुंचाएंगे और काटेंगे. Amen. The people, those who are not having the seal of God. जिन लोगों के पास परमेश्वर का मोहर नहीं होगा. Hallelujah, Rabbi. Hallelujah. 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 Those who are not having the seal of God. Rabbi. जिसके पास परमेश्वर का मोहर नहीं होगा. The grasshopper will come after them. तो टिड्डियां उनके पीछे आएंगे. The grasshopper will bite them. तो उन्हें वो टिड्डियां काटेंगे. Hallelujah. Hallelujah. Today what the grasshoppers are speaking. आज वो टिड्डियां क्या बताती है? In 2 Chronicles chapter 7 verse 13 the Lord told Rabbi. दो इतिहास 7 के 13 में परमेश्वर ने कहा. I will send the grasshoppers. मैं टिड्डियों को भेजूंगा. The grasshopper will destroy everything. और वो सबको नाश करेंगे. In Hebrew language. इब्रानी के भाषा में. For the grasshopper the name is given Solom. और टिड्डियों का नाम सोलम दिया गया है. The name the meaning Solom is. सोलम नाम का अर्थ है. Destroyer, Rabbi. उसको नाश कर. Destroyer, Rabbi. उसको नाश कर. Oh, the grasshopper destroyers are coming, Rabbi. और जो नाश करने वाले लोग टिड्डियां आ रहे हैं. They will destroy the people, Rabbi. वो सबको नाश करेंगे. Hallelujah. Hallelujah. You need Jesus Christ or you need destroyer, Rabbi. और आपको नाश करने वाला चाहिए या यीशु मसीह चाहिए? You need Jesus or you need grasshopper. आपको यीशु मसीह चाहिए या टिड्डियां चाहिए? Say I don't want grasshopper. कहो कि मुझे टिड्डियां नहीं चाहिए. I want Jesus, Rabbi. मुझे यीशु चाहिए. Say I want Jesus, Rabbi. कहो मुझे यीशु चाहिए. I don't want hell, Rabbi. मुझे नरक नहीं चाहिए. I want heaven, Rabbi. मुझे स्वर्ग चाहिए. Hallelujah. Hallelujah. You have to be in the Lord, Rabbi. आपको प्रभु में होना है. That chapter Hallelujah 9 verse 5 we read. उस 9 के 5 में हम पढ़ते हैं. They should not kill the people. वो लोगों को मारना नहीं है. The commandment, the order is given for this grasshoppers. और जो आदेश उन टिड्डियों को दिया गया है. They can Hallelujah make the people painful. वो लोगों को दर्द दे सकते हैं. Because Hallelujah poison is there in that grasshopper. क्योंकि टिड्डियों के अंदर एक जहर है. What poison is there in that grasshopper sting? और उसके अंदर कैसा एक जहर है? Only their appearance is a grasshopper. सिर्फ उनका जो रूप है वो एक टिडियो जैसा है. But when they bite somebody, लेकिन जब वो किसी को काटते हैं. Hallelujah, what will be the pain? तो वो दर्द क्या होगा? The pain will be like a scorpion bite. वो बिच्छू का काटने जैसा होगा. Hallelujah.
हालेलुया स्कॉर्पियन इज स्पीकिंग अबाउट डीमंस जो पिच्छू है वो शैतान के बारे में कहते हैं द बुक ऑफ लूक चैप्टर 10 वी रीड लूका के 10 अध्याय में हम पढ़ते हैं व्हाट वी रीड चैप्टर 10 वर्स 19 लूका के 10 के 19 में हम क्या पढ़ते हैं द बुक ऑफ लूक चैप्टर 10 वर्स 19 लूका के 10 के 19 द लॉर्ड सेड यू विल स्टैम्प Already on snakes and also you will stand on scorpions. और तुम सांप और बिच्छू के ऊपर खड़े रहेंगे. Both are speaking about the demons. दोनों शैतान के बारे में कहते हैं. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 10 verse 19. 10 अध्याय के 19 वचन. In the book of Luke. लूका के 10 के 19. You will stand. The snakes and the scorpions. और आप शैतान और रोने वाले शत्रु के ऊपर खड़े रहेंगे. All demons' power will be under my feet. सारा शैतान का सामर्थ मेरे पैरों के नीचे होगा. You touch your feet and tell all demons' power will be under my feet. आप अपने पैरों को छूकर कहो कि सारा शैतान का सामर्थ मेरे पैरों के नीचे होगा. Today demons' power is powerless before you. आज शैतान का सामर्थ आपके सामने कुछ नहीं है. But for the people those who are living in that antichrist period. लेकिन जो लोग उस मसीह विरोधी के समय में रहते हैं. 5 months they will be suffering. 5 महीने तक उन्हें दर्द होगा. The pain will be severe. वो दर्द भयानक होगा. Hallelujah. Hallelujah. How the pain will be there? वो दर्द कैसा होगा? How the pain will be there? वो दर्द कैसा होगा? Suppose if the scorpion is biting somebody. समझो कि बिच्छू अगर किसी को काटता है. How the pain will be there? तो वो दर्द कैसा होगा? How the pain will be there? वो दर्द कैसा होगा? The pain will be severe. वो दर्द भयानक होगा. Like the nail is hitting. जैसे एक कीला घुसता है. Like many nails are hitting body. जैसे बहुत सारे कीला एक साथ चोट पहुंचाता है. As the nails are piercing body. जैसे वो कीला अंदर घुसता है. Oh, already soon after, Scorpion bite. और तुरंत जैसे वो बिच्छू काटते हैं. All body will be paining. पूरा शरीर दर्द होगा. Hallelujah. Hallelujah. Not one scorpion. सिर्फ एक बिच्छू नहीं. Not one grasshopper. या एक टिड्डी नहीं. Every second you will face. और हर एक सेकंड आपको सामना करना पड़ेगा. Every second people will face. हर एक क्षण परमेश्वर लोगों को सामना करना पड़ेगा. Pain will be too much. वो दर्द बहुत होगा. Pain will be unbearable. वो दर्द सहन से बाहर होगा. God will allow them to hallelujah understand the pain. परमेश्वर ने ऐसा करेगा कि वो दर्द को समझ पाए. If the people are not understanding the pain of cross. अगर लोग क्रूस के उस दर्द को समझ नहीं पाते. If the people are not understanding the pain of Jesus Christ on the cross. अगर लोग यीशु मसीह का उस क्रूस पर दर्द को नहीं समझ पाते. God will make them to understand the pain in the days of our tribulation period. तो उस विपत्ति के समय में परमेश्वर ऐसा करेगा कि लोग उस दर्द को समझ पाए. How many of you tell the Lord? कितने लोग प्रभु से कहते हैं? Lord, I understand your pain. प्रभु मैं तेरे दर्द को समझता हूँ. I know the suffering. मैं तेरे उस संकट को समझता हूँ. I know the pain you have gone through. और जिस तकलीफ का तूने सामना किया उसे मैं समझता हूँ. I know the agony you have gone through. उस दर्द का सामना It is for me, Hallelujah. वो मेरे लिए है. It is for me, say, tell वो मेरे लिए है. यीशु से कहो. Lord, it is for me, Lord. प्रभु से कहो कि वो मेरे लिए है. If you understand, Hallelujah. अगर आप समझते हैं. All the suffering and pain on the cross for you. सारा दर्द और तकलीफ उस क्रूस पर आपके लिए है. Hallelujah. Hallelujah. You will be Hallelujah blessed. Hallelujah. तो आप आशीषित होंगे. You will not enter Hallelujah in that painful days. तो उस दर्द भरे दिनों में आप प्रवेश नहीं करोगे. Give thanks to the Lord. प्रभु को आप धन्यवाद दो. We are all blessed people. हम सब आशीषित लोग हैं. We are all blessed people. कहो कि हम सब आशीषित लोग हैं. We are the people who understood the pain of Jesus on the cross. हम वो लोग हैं जो यीशु मसीह का उस दर्द को क्रूस में समझ पाए. For whom he was going through. किसके लिए उसने उस दर्द का सामना किया? For whom he was going through. किसके लिए उसने सामना किया? Hallelujah. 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 You know what Paul was telling? अब जानते हैं पौलुस क्या कह रहा था? There is a word in the book of Timothy. एक वचन तीमोथियस में लिखा है. In the book of Timothy, Paul was telling. तीमोथियस में पौलुस कह रहा था. We were like Hallelujah criminals. Second Timothy. और दो तीमोथियस में. In Second Timothy chapter 2 verse 9 he says. दो तीमोथियस के 2:9 में. What Paul is telling. पौलुस क्या कहता है? We were put in jail. हमें बंदी गृह में डाला like गया. Like criminals we were bound. और बंदियों जैसे हमें बांधा गया. People thought if Paul was bound. उन्हें सोचा कि अगर पौलुस को बांधा जाता. Then the gospel will be bound. तो सुसमाचार को बांध लिया जाएगा. Then the word of God will be bound. तो परमेश्वर के वचन को बांधा जाएगा. What Paul is telling in 2 Timothy chapter 2 verse 9 aur 2 Timothy 2 ke 9 mein paulus kya kehta you can bind me hello aap mujhe bandh sakte ho you can bind paul aap paulus ko bandh sakte ho you can bind any man aap kisi bhi vyakti ko bandh sakte ho but the gospel is not bound lekin susamachar ko bandha nahi ja sakta the gospel is not bound kitne kehte ki susamachar ko bandha nahi ja sakta the word of god hallelujah will never be bound parmeshwar ka vachan ko kabhi bandha nahi ja sakta it will spread more wo aur phailega gospel will spread more
सुसमाचार और फैलेगा. हालेलुया हालेलुया. ओ मेनी पीपल मिसअंडरस्टूड. बहुत लोगों ने गलत समझा. दे थिंक इफ दे ब्रेक द चर्चस. उन्होंने सोचा कि अगर कलीसिया को वो तोड़े तो. इफ दे किल सम बिलीवर्स. अगर कुछ विश्वासी को मारे तो. इफ दे किल सम ऑल सर्वेंट्स ऑफ गॉड. अगर कुछ परमेश्वर के दासों को वो मारे तो. दे थिंक ऑल विल बी ऑल राइट. वो सोचते कि सब ठीक हो जाएगा. दैट इज देयर रॉन्ग कैलकुलेशन. वो उनका गलत गिनती है. हालेलुया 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 हालेलुया. इट विल बी स्प्रेड मोर देन प्रीवियस डेज. पिछले दिनों से ज्यादा वो और फैलेगा. बिकॉज गॉस्पेल इज द पावर ऑफ गॉड. क्योंकि सुसमाचार परमेश्वर का सामर्थ्य है. द वर्ड ऑफ गॉड इज द पावर ऑफ गॉड. परमेश्वर का वचन परमेश्वर का सामर्थ्य है. यू नो व्हाट वी रीड इन द बुक ऑफ जॉन. आप जानते हैं योहन्ना में हम क्या पढ़ते हैं. इन द बुक ऑफ जॉन चैप्टर 6 वर्स 63 वी रीड. योहन्ना के छठे अध्याय के 63 वचन में. चैप्टर 6 इन द बुक ऑफ जॉन. योहन्ना के छठे अध्याय के 63 वी रीड. 63 वचन में. हालेलुया. जीसस वाज टेलिंग लाइक दैट. यीशु ऐसे कह रहे थे. हालेलुया. फ्लैश इज नथिंग रब. और मांस कुछ नहीं है. हालेलुया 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 हालेलुया. द वर्ड व्हाट आई स्पीक टू यू. लेकिन जो वचन मैं आपसे कहता हूं. द वर्ड व्हाट आई स्पीक टू यू. जो वचन मैं आपके सामने बात करता हूं. दैट इज दैट दैट इटसेल्फ इज द लाइफ एंड द स्पिरिट. और वो ही आत्मा और जीवन है. हालेलुया रब. हालेलुया. हमने से द वर्ड व्हाट द लॉर्ड हैज गिवन रब. और जिस वचन को परमेश्वर ने दिया है. इन द बुक ऑफ जॉन. योहन्ना के जॉन चैप्टर 6 छठे अध्याय में वर्ड 63 63 वचन में. व्हाट द लॉर्ड इज टेलिंग. परमेश्वर क्या कहते हैं. द वर्ड व्हाट आई स्पीक टू यू. जो वचन मैं आपसे बात करता हूं. इट इज द स्पिरिट एंड द लाइफ. वो आत्मा और जीवन है. हमने से द वर्ड व्हाट द लॉर्ड इज गिविंग अस. कितने लोग कहते हैं कि परमेश्वर जो वचन हमें देता है. दैट इज द स्पिरिट एंड द लाइफ इन आवर लाइफ. वो हमारे जीवन में आत्मा और जीवन है. प्रेज द लॉर्ड. प्रभु की स्तुति हो. हालेलुया हालेलुया. हाउ मेनी मंथ्स दिस ग्रास ऑफर विल रोम. और कितने महीने तक वो थेडिया घूमेंगे. हाउ मेनी मंथ्स. कितने महीने तक. 5 मंथ्स दे विल रोम. 5 महीने तक वो घूमेंगे. दे विल बाइट. सबको काटेंगे. दे विल गिव पेन. सबको दर्द देंगे. पीपल विल गो थ्रू पेन. लोग दर्द का सामना करेंगे. बट दे विल नॉट डाई. लेकिन वो नहीं मरेंगे. हालेलुया रब. हालेलुया. इज इट देयर. दे विल नॉट डाई. कैसा लिखा है. वो नहीं मरेंगे. दे विल नॉट डाई रब. वो मरेंगे नहीं. दे विल डिसर्व टू डाई रब. वो मरने का इच्छा करेंगे. दे विल बी सीकिंग द डेथ. वो मरने को खोजेंगे. दे विल रन हियर एंड देयर टू डाई रब. वो यहां वहां मरने के लिए जाएंगे. दे विल ट्राई टू कमिट सुसाइड. वो आत्महत्या करने को कोशिश करेंगे. बट दे कैन नॉट डाई इन दैट डे. लेकिन उन दिनों में वो मर नहीं पाएंगे. हालेलुया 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 हालेलुया. टुडे डेथ इज कमिंग. आज मृत्यु आता. सम डेथ इज कमिंग इन मेनी वेज. आज मौत अनेक प्रकार से आता. टू डेज बैक. दो दिन पहले. वन मैन केम फ्रॉम द वर्क. एक मनुष्य काम से लौट फ्रॉम द स्टेशन. ही केम टू हिज हाउस बाय ऑटो. और ऑटो से वो घर पहुंचा. ही गॉट डाउन फ्रॉम द ऑटो. और ऑटो से उतरा. ऑलवे ओनली 10-15 स्टेप्स आर देयर टू रीच हिज हाउस. और सिर्फ 10 या 15 कदम उसके घर तक थे. ही वॉक फ्रॉम ऑन द ऑटो. और ऑटो से उतर से वो चलने लगा. 2-3 स्टेप्स ही पुट. दो तीन कदम वो चला. सडनली स्ट्रोक ही गॉट. अचानक उसे स्ट्रोक हुआ. द हार्ट हालेलुया गॉट पेन. उसके दिल में दर्द हुआ. ही फेल एंड डाइड. वो गिर कर मर गया. ही कुड नॉट रीच हिज हाउस. वो अपने घर नहीं पहुंच पाया. टुडे द डेथ इज कमिंग इन मेनी वेज. आज मौत अनेक प्रकार से आता है. द हेनरी वन. देयर वाज अ ग्रेट किंग. एक राजा हेनरी वन. ही वाज ईटिंग एंड ईटिंग एंड ईटिंग. वो खाता रहता था. ही गॉट फूड पॉइजन. उसे फूड पॉइजन. हेनरी वन डाइड बिकॉज ऑफ फूड. और हेनरी वन खाना के कारण मर गया. हालेलुया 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 हालेलुया. टुडे पीपल आर फेसिंग डेथ इन मेनी वेज. आज लोग अनेक प्रकार से मौत का सामना करते हैं. सम आर ईटिंग मोर. कुछ लोग ज्यादा खाते हैं. बॉय वाज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल फॉर 3-4 डेज. एक लड़का 3-4 दिन के लिए अस्पताल में दाखिल किया गया. व्हाट हैपेंड. हिज मदर. मैंने पूछा उसके माँ से क्या हुआ. हिज मदर वाज टेलिंग. उसकी माँ कह रही थी. फास्ट डेली विदाउट नूडल ही कैन नॉट लिव. और पास्ट नूडल के बिना वो एक दिन भी नहीं रह सकता. ही गोस होटल टू होटल. वो एक होटल से दूसरा होटल जाता. क्या खाने के लिए. नूडल्स ऑलवेज ईटिंग. सिर्फ नूडल्स खाता है. पक्का नूडल यानी नूडल ईटिंग ईटिंग. और हक्का नूडल कोई दूसरा नूडल्स ऐसा खाते रहता. वी वर प्रेइंग फॉर दैट बॉय. हम उस लड़के के लिए प्रार्थना कर रहे थे. इज कमिंग इन मेनी वेज. मौत अनेक प्रकार से आता है. बट इन दैट पीरियड 5 मंथ्स. लेकिन उन 5 महीने के समय में पीपल विल ट्राई. हालेलुया. लोग कोशिश करेंगे. इवन इन द बाइबल वी सी मेनी पीपल कमिटेड सुसाइड. और वचन में भी हम बहुत सारे लोगों को देखते हैं जो आत्महत्या की है. जूडास इस्करियोत. यूदास इस्करियोत. अहितोपेल. अहितोपेल. सौल. और शाऊल. सिम्री. सिम्री. लाइक दैट पीपल कमिटेड सुसाइड. ऐसे बहुत सारे लोग जिन्होंने आत्महत्या की. बट हालेलुया इन दैट एंटीक्राइस्ट पीरियड. लेकिन उस मसीह
विरोधी के समय में हालेलुया व्हाटएवर पेन दे गो थ्रू चाहे जो दर्द का सामना करें गॉड आई विल नॉट अलाउ देम टू डाई प्रभु अनुमति नहीं देगा कि वो मर जाए इन वर्ड 6 व्हाट वी रीड छठे वचन में हम क्या पढ़ते हैं एंड चैप्टर 9 वर्ड 6 इन द बुक ऑफ रेवलेशन व्हाट वी रीड प्रकाशित वाक्य के 9 के 6 में चैप्टर 9 वर्ड 6 व्हाट वी रीड नौवें अध्याय के छठे वचन में क्या पढ़ते हैं पीपल विल सीक द डेथ लोग मौत की ओर जाएंगे पीपल विल रन आफ्टर द डेथ लोग मौत के पीछे भागेंगे बट दे विल नॉट डाई हालेलुया लेकिन वो नहीं मरेंगे हालेलुया हालेलुया ही सी दे विल नॉट सीक द लॉर्ड और वो प्रभु को नहीं खोजेंगे इवन दो दे आर गोइंग थ्रू सफरिंग वो संकट का सामना करते फिर भी दे विल नॉट सीक द लॉर्ड वो प्रभु को नहीं खोजेंगे दे विल नॉट सीक गॉड्स प्रेजेंस वो परमेश्वर की उपस्थिति को नहीं खोजेंगे दे विल नॉट सीक द सॉल्वेशन वो उद्धार को नहीं खोजेंगे दे विल सीक द डेथ वो मौत को खोजेंगे सच अ पीपल हालेलुया ऐसे लोग हैं ओह द पैथेटिक मैं अ वेरी टेरिबल सिचुएशन और ऐसा एक भयानक समय होगा इंसटेड ऑफ सीकिंग गॉड परमेश्वर को खोजने के बजाय इन द मिडस्ट ऑफ ऑल देयर प्रॉब्लम कमिंग टू द लॉर्ड उनके दर्द के बीच में प्रभु के पास आने को छोड़कर दे आर कमिंग टू डाई दे आर गोइंग टू डाई वो मौत के पास जाते हैं हालेलुया हालेलुया व्हाई गॉड इज अलाउइंग ऑल दिस प्रॉब्लम्स क्यों प्रभु समस्या को अनुमति देता दे विल रियलाइज ताकि वो महसूस कर पाए दे विल रियलाइज गॉड वो प्रभु को महसूस कर पाए दे विल रियलाइज गॉड्स प्रेजेंस ताकि परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस कर पाए प्रभु के पास भागे दे विल क्राई अनटू गॉड प्रभु से रोए दे विल क्राई गॉड यू डिलीवर अस प्रभु से मांगे कि प्रभु छुटकारा दे बट नो मैन वाज कमिंग टू गॉड लेकिन कोई व्यक्ति प्रभु के पास नहीं आया द सेम चैप्टर 9 वी रीड उसी 9 अध्याय में हम पढ़ते हैं व्हाट वी रीड चैप्टर 9 वर्स 21 9 के 21 में क्या पढ़ते हैं चैप्टर 9 वर्स 21 व्हाट वी रीड इन द बुक ऑफ रेवलेशन प्रकाशित वाक्य के 9 के 21 में क्या पढ़ते हैं इवन इन द मिडस्ट ऑफ सच पेन और ऐसे दर्द के बीच में भी दे नेवर रिपेंट उन्होंने नहीं मन फिराया दे डिड नॉट रिपेंट फॉर देयर सिन उनके पापों के लिए वो मन नहीं फिराए इन चैप्टर 16 वर्स 11 इन द बुक ऑफ रेवलेशन वी रीड प्रकाशित वाक्य के 16 के 11 में हम पढ़ते हैं इन द बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 16 वर्स 11 वी रीड 16 के 11 प्रकाशित वाक्य इंसटेड ऑफ रिपेंटिंग मन फिराने को छोड़कर ऑल विल स्पीक अगेंस्ट गॉड वो सब प्रभु के विरोध कहेंगे द मोर वर्स्ट दे बिकम और बेकार बन जाते हैं द मोर वर्स्ट दे बिकम और खराब बन जाते हैं ओ दे डिसर्व हेल रब और उन्हें नरक ही चाहिए दे डिसर्व हेल रब उनके लिए नरक ही दे डिसर्व बॉटमलेस पिट उन्हें उस अत का कुंड जरूरत है हालेलुया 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 बट इट इज नॉट गॉड्स विल मैन टू पेरिश लेकिन ये परमेश्वर का इच्छा नहीं कि कोई नाश हो इट इज नॉट गॉड्स विल मैन टू पेरिश मनुष्य का नाश होना परमेश्वर का इच्छा नहीं है गॉड हैज गिवन रिस्पांसिबिलिटी इन योर हैंड्स ब्रदर प्रभु ने जिम्मेदारी आपके हाथ में दिया भाई लॉर्ड हैज गिवन रिस्पांसिबिलिटी इन योर हैंड्स ब्रदर सिस्टर बहन परमेश्वर ने उस जिम्मेदारी को आपके हाथों में दिया है यू हैव टू प्रे हालेलुया आपको प्रार्थना करना है आई विल प्रे फॉर द पीपल कहो कि मैं लोगों के लिए प्रार्थना करूंगा आई विल प्रे फॉर द पीपल सॉल्वेशन मैं लोगों के उद्धार के लिए प्रार्थना करूंगा इट इज योर ड्यूटी ये आपका जिम्मेदारी है इट इज आवर रिस्पांसिबिलिटी ये हमारा कर्तव्य है क्राई अनटू द लॉर्ड प्रभु से अब रोओ क्राई अनटू द लॉर्ड प्रभु से रो इंटरसीड फॉर द पीपल लोगों के लिए मध्यस्थ करो हालेलुया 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 यू नो दे वर इन वर्स 7 वी रीड सातवें वचन में हम पढ़ते हैं 7 एंड 8 एंड 9 एंड 10 इफ यू रीड 7 8 और 9 10 वचन में हम पढ़ते हैं वी रीड अबाउट द अपीयरेंस ऑफ दैट ग्रास ऑफ और उन टिड्डियों के जो रूप है उसके बारे में पढ़ते हैं द डीमंस अपीयरेंस और उन शैतानों के रूप के बारे में देखते हैं नंबर 1 दे आर कमिंग लाइक ए और पहली बात वो घोड़ों की तरह आते हैं वो घोड़ों की तरह आते हैं कोई भी उनके विरोध खड़ा नहीं रह पाया कोई भी उन घोड़ों का सामना कर नहीं पाया जैसे हम आज शैतान का सामना करते हैं पावर ऑफ डीमंस वो शैतान के उस ताकत का सामना नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास सामर्थ्य नहीं होगा फिर सातवें वचन में पढ़ते हैं उनके पास एक मुकुट है the crown is having the ruling power उनके पास मुकुट जो अधिकार का है all world will be under their power पूरा संसार उनके अधिकार में होगा all world will be under their hallelujah am a rule authority पूरा संसार उनके राज्य और अधिकार के अंदर होगा even today hallelujah the whole world is under his power और आज भी पूरा संसार उसके अंदर ही है amen the whole world is under power the authority of devil today कितने लोग कहते हैं कि आज भी संसार शैतानों के अधिकार में है because you are in the lord क्योंकि आप प्रभु में हैं आपने आप बच गए because we are in the lord we are escaped क्योंकि हम प्रभु में हम बच गए the lord has removed all the power of satan on the cross प्रभु ने क्रूस में शैतान के सामर्थ को निकाल दिया lord crucify the power of satan प्रभु ने शैतान के सामर्थ को क्रूसित किया the lord defeated the power of satan प्रभु ने शैतान के सामर्थ को नाश किया and authority the lord has given in our hands today और अधिकार आज प्रभु ने हमारे हाथों में दिया hallelujah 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 and you know this hallelujah this grasshoppers are having hands और ये टिड्डियों के पास
बाल है, व्हाट हेयर दे आर हैविंग, कैसा बाल उनका है, इन वर्स 8 व्हाट हेयर दे हैव, आठवें वचन उनका बाल कैसा है, दे वर हैविंग द वुमेन्स हेयर, और उनके स्त्रियों जैसा बाल है, हालेलुया, इट शोस अट्रैक्शन, चैप्टर 9 वर्स 8 वी रीड, और 9 के 8 में हम पढ़ते हैं, देयर हेयर लाइक ए वुमेन्स हेयर, उनके बाल स्त्रियों के केश जैसे थे, हालेलुया रब, हालेलुया, इन योर बाइबल इज देयर वर्स 8 रब, क्या आठवें वचन में, वचन में लिखा है, चैप्टर 9 इन द बुक ऑफ रेवलेशन, 9वें अध्याय के 8वें वचन, वर्स 8 दैट ग्रासहॉपर्स आर हैविंग हेयर्स, आई मीन देयर हेयर हेयर्स आर लाइक ए वुमेन्स हेयर, और वो टिड्डियों का बाल उन स्त्रियों के बाल जैसा है, इट स्पीक्स अबाउट द अट्रैक्शन, और वो उनका मन खींच लेने वाला चीज है, डीमंस द डेविल विल शो द अट्रैक्शन, और शैतान ऐसा करेगा कि आप उनका नजर उन पर, दे विल अट्रैक्ट द पीपल अराउंड अस, लोगों का नजर उन पर पड़ेगा, एंड देन दे विल डिस्ट्रॉय, और वो उन्हें नाश करेंगे, हालेलुया, हालेलुया, सैमसन वाज डिस्ट्रॉयड, सैमसन नाश हुआ था, बिकॉज़ ऑफ अट्रैक्शन ही वाज डिस्ट्रॉयड, और इस कारण से वो सैमसन नाश हुआ, ओह द मेनी पीपल आर ऑलरेडी डिस्ट्रॉयड, बहुत लोग नाश हुए थे, हालेलुया, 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 यू नो वन मैन ही वाज telling about hallelujah the things what happened in his life, ek vyakti aise baaton ke bare mein keh raha tha jo uske jeevan mein hua, one day he was coming by cycle, ek din wo cycle se aa raha tha, he said from andheri side was coming in the night after 11:30, usne kaha ki 11:30 ke baad wo andheri se laut raha tha, right about 12 o'clock he was coming, raat ko 12 baje ke aas pass wo aa raha tha, while he was coming by cycle, jab wo cycle se aa raha tha, one woman hallelujah he saw, ek stri ko usne dekha, in the road side he saw, sadak ke paas usne ek stri ko dekha, the woman was stopping his cycle, wo stri uske cycle ko rok rahi thi, please give me lift hallelujah, aur mujhe lift de, hallelujah, hallelujah, and this man when he saw that woman, aur jab is vyakti ne us stri ko dekha, he was pleased to give the lift, aur use lift dene ke liye wo khush hua, and he said please sit, sit, usne kaha ki baith ja, the woman sat back, aur us stri piche baithi, but after 5 minutes, lekin 5 minute baad, it was too heavy, aur wo bahut bhari ho gaya, cycle became very heavy, cycle bahut bhari ho gaya, oh he was hallelujah, I mean running cycle, aur wo cycle chala raha tha, hallelujah, he was forcefully running now, aur zabardasti wo chala raha tha, he was jumping on the cycle, cycle is not running now, aur cycle par kood raha hai lekin cycle chal nahi raha, because cycle too heavy now, kyunki ab bahut bhari ho chuka, hallelujah, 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 he could not continue, aur aage wo aur chal nahi paya, he could not ride the cycle, wo cycle aur chala nahi paya, he just hallelujah, I mean so there itself he stopped the cycle, aur wahan usne cycle rok diya, look back, aur piche dekha, nobody was there, piche koi nahi tha, nobody was there, koi nahi tha, there itself he was afraid, wahan hi wo dar gaya, went to his home, wo ghar gaya, one week he was hallelujah having fear, ek hafte tak uske andar dar tha, the fever and fear, aur dar aur bukhar uske andar tha, at last he died, ant mein wo mar gaya, hallelujah, hallelujah, devil is showing some attraction, shaitan aise kuch dikhawa dikhata hai, attraction to destroy, taki log nash ho jaye, Hallelujah! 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 Joseph was not after any attraction. और यूसुफ ऐसे दिखावे के पीछे नहीं था. He was fleeing away. Hallelujah! वो भाग रहा था. Hallelujah! Hallelujah! John is telling, flee away from the lust of the flesh. और योना कहता है कि उस मांस के इच्छा से अब भागो. The demons will show the attraction. शैतान ऐसे दिखावे को दिखाएंगे. But Hallelujah! The Lord will keep you away. लेकिन प्रभु आपको अलग रखेगा. हमने कहा, Lord, the Holy Spirit will keep you away. कहो कि पवित्र आत्मा आपको अलग रखेगा. See, the Holy Spirit keep me away. पवित्र आत्मा मुझे अलग कर. See, the Holy Spirit, you protect me. Hallelujah. कहो पवित्र आत्मा मेरा सुरक्षा कर. Hallelujah. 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 They were unstoppable by men. वो मनुष्य के द्वारा रोक नहीं जा सके. There are so many things we read. बहुत सारे बातों को हम देख सकते हैं. In verse 11, I mean the name is given. 11 वचन में उनका नाम दिया गया. They had a king. उनका एक राजा था. They had a king. उनका एक राजा था. What was the name for the king? उस राजा का क्या नाम था? The king name was called Abaddon. उसका नाम अबद्दोन था. Hallelujah, or in Greek Apollyon, या ग्रीक भाषा में अपोलोन नाम था. Meaning is a destroyer. उसका नाम विनाश करने वाला. What is the meaning of I mean that king? उस राजा का नाम क्या था? The name is destroyer. उसका नाम नाश करने वाला. Hallelujah. What is Satan? शैतान क्या है? Satan is a destroyer. शैतान एक नाश करने वाला है. He will steal. वो चोरी करेगा. He will steal. वो चोरी करेगा. He will kill. वो मारेगा. He will destroy. और नाश करेगा. He is the destroyer. वो नाश करने वाला व्यक्ति. Hallelujah. Hallelujah. When he is entering in your जब वे घर में प्रवेश करता है, he is entering in a life, जब एक जीवन में प्रवेश करता है, oh, the life will be destroyed, तो जीवन नाश हो जाएगा, the house will be destroyed, उनका घर नाश हो जाएगा, because he is a destroyer, क्योंकि वो एक नाश करने वाला है, hallelujah, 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 I'm gonna say, devil cannot destroy my future, कितने लोग कहते हैं कि शैतान मेरे भविष्य को नाश नहीं कर सकता, devil cannot destroy
my future rabba kaho ki shaitan mere bhavishya ko nash nahi kar sakta devil cannot destroy us rabba kaho ki shaitan hame nash nahi kar sakta because my future is in the lord rabba kyunki mera bhavishya parmeshwar ke haathon mein hai my life is in the lord rabba mera jeevan prabhu mein hai we are in the lord rabba hum parmeshwar mein hai we are protected rabba hum surakshit hai through the blood of jesus yeshu masih ke lahu ke through the name of the lord rabba yeshu ke naam se through the word of the lord rabba prabhu ke vachan se through the holy spirit pavitra atma se through the faith rabba vishwas se oh through the anointing rabba abhishek se we are protected हम सुरक्षित हैं। We are the seal of God। हमारे पास परमेश्वर का मोहर है। Thank you Lord for the seal। कहो धन्यवाद प्रभु मोहर के लिए। Hallelujah। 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 You are blessed on this earth, even in heaven, रब्बा। आप पृथ्वी पर भी आशीषित हैं और स्वर्ग में भी। Shall we all stand and give thanks to the Lord? हम सब खड़े होकर प्रभु को धन्यवाद। आभारी मान तो यीशुला ओ अमी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला आभारी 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 ओ आभारी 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 ओ अमी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला ओ अमी आभारी रे खायला पियाला यीशु ने दिले रहायला जागा यीशु ने दिले रहायला जागा यीशु ने दिले ओ मी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला ओ मी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला आभारी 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 ओ मी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला ओ मी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला गुनाची माफी यीशु ने दिले गुनाची माफी यीशु ने दिले नवा जीवन यीशु ने दिले नवा जीवन यीशु ने दिले ओ मी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला ओ मी आभारी रे आभारी मान तो यीशुला आभारी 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 रे आभारी मान तो यीशुला ओ आभारी रे आभारी मान